मोहतरम भाइयों, लंबा सजदा करो। लंबा देखो, इसको समझो। ये जो फेफड़े हैं ना, ये इस तरह नीचे को गए हुए हैं, ज़मीन इसको खींच ली है। जब आप सजदा करोगे तो ये किधर को आ जाएंगे? किधर को आ जाएंगे? ऊपर को आ जाएंगे, और आपके फेफड़े पूरे के पूरे खुल जाएंगे। और सजदा वैसे करो जैसे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करते। और आपने कैसे सजदा करते थे? आप सजदा करते थे, आपके बगल की सफ़ेदी नजर आती थी। बगल से बच्चे, बाजू से बकरी का बच्चा गुजरना चाहे तो गुजर सकता था। आपका पेट आपकी रान के साथ नहीं लगता था। और 7 हड्डियों पे सजदा करते थे। जिसकी 7 हड्डियों पे सजदा हो गया ना, उसकी खांसी हमेशा के लिए ठीक हो जाती है।